सो गाइस मैं संजू अत्री आज एसी करने आए हैं। एसी में गैस लीकेज था जो कि हमने रिपेयर कर चुका है। अब इसमें हम गैस चार्जिंग कर रहे हैं। जैसे देखते हैं गैस टॉप अप हो रहा है अभी। इसमें लीकेज बहुत थी। जो R22 थी ये नाले का जो एसी तो ज़्यादा चलती नहीं है और ये बहुत मतलब 5 से 6 साल एसी पुराना है, जो इसको रिपेयर करके हम अब इसमें गैस डाल रहे हैं इस समय। सो गाइस बने रहिएगा, आगे से आपको रोज़ इससे वीडियो मिलेंगी। थैंक यू।